अभी सीधे चलो जब तक बड़ा वाला के गेट ना आ जाए, ठीक है। एक बड़ा वाला गेट आएगा ना, डबल पिलर वाला ना। हाँ गेट आएगा तब मेरे को उठा देना। मैं बता दो वहाँ पे पड़ेगा ना। ये पहला वाला को छोड़ देना, दूसरा वाला जो आएगा ना बड़ा वाला गेट, नर्सरी लगा। हाँ नरसुल्लागंज, उधर ही मेरे को